Good afternoon all. Welcome to lecture series LMS, Learning Never Stop. Myself Pushpa Ghelot, I am lecturer in Education Technology Department of SCRT Delhi, and I will be serving as your moderator today. Today you will be hearing a lecture from Dr. Sapna Yadav, senior lecturer SCRT Delhi, on this very timely subject. She is the head of Educational Technology Department in SCRT. And she's a project director in the following projects like Delhi Diksha, EMC, Entrepreneurship Mindset Curriculum, and OCBP, Online Capacity Building Program. She's a very hardworking and passionate person. Now, moving along to our session, please welcome Dr. Sapna Yadav, who will present a lecture on ICT in education. She will discuss with us about national education policies and what the ICT initiatives of Delhi states. Now, I would like to request Dr. Sapna Yadav to share your vast knowledge with us. Please welcome Dr. Sapna Yadav. Good afternoon, everyone. Jaisa Pushpa ne bataya, I am Dr. Sapna Yadav. So, aaj hum ek aisi situation mein hain, critical in the sense ki aaj se 4 mahine pehle tak hum aisi situation mein aa jayenge ki हमारे स्कूल बंद हो जाएंगे और हमारे घर में भी स्कूल खुल जाएंगे, हमारे टीचर्स हमारे क्लासरूम में ना होंगे, हमारे स्कूल्स में हमारे जो हमारा ड्राइंग रूम है वहाँ पर जा जाएंगे और हमें तो ऐसी सिचुएशन आ गई है कि हमें खुद ही समझने में बहुत टाइम लगा और कैसे होगा क्या होगा पढ़ाई कैसे होगी बच्चों की नुकसान बहुत सारे ट्यूशन हमारे सो इन सभी के सवालों के जवाब के लिए हमने एक आज कुछ तैयार किया है तो डिजिटल एजुकेशन पॉलिसी हमने चाहिए में करने का तैयार किया है कि अभी तक जो हमने पॉलिसीज आईसीटी से रिलेटेड है नेशनल एजुकेशन पॉलिसीज में क्या हो रहा है तो थोड़ा बेसिक बता दूँ सो दैट कि मैं डिजिटल एजुकेशन पॉलिसी के बारे में तो बैकग्राउंड में आज से पहले क्या सिचुएशन है सो सबसे पहले तो स्टार्ट करूंगी आईसीटी मींस क्या है इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी इज कॉल्ड अप टू डिफाइन करेंगे तो सारे डिवाइसेस कंटेंट रिसोर्सेज सर्विसेज डिजिटल जो भी डिजिटल फॉर्म में है और जिस किसी को भी डिजिटल फॉर्म में कन्वर्ट किया जा सकता है वो सभी टूल्स डिफाइन कर सकते हैं उनको आईसीटी जितने भी हम एमआईएस है एजुकेशनल सिस्टम्स में जो मैनेजमेंट सिस्टम डिजिटल मैनेजमेंट सिस्टम्स हैं टीचिंग लर्निंग जो हम डिजिटल ये छोटा सा ब्रीफ है इसमें हम पॉलिसीज जो जो आई है उसके बारे में है कि 1968 में पॉलिसी आई थी देन 1986 में पॉलिसी 1992 देन 2005 एंड 2016 में पॉलिसीज आई और अब हम जो आगे बात कर रहे हैं वो न्यू एजुकेशन पॉलिसी है वो अब रिलीज हुई है So National Education Policy in 1968 technical education and research and they should work closely to industry increasing the flow of personnel both ways and providing for continuous cooperation with the और जिसका पर्पस था कि दैट इट मस्ट रीच आउट टू द मोस्ट डिस्टेंट एरियाज एंड मोस्ट डिप्राइव्ड सेक्शंस ऑफ बेनिफिट्स simultaneously with the areas of the comparative influence and reading available. The education technology here, it should be employed in the spread of useful information like training, retraining of teachers, to improve quality, sharpen awareness of art and culture, inculcate abiding values, formal and non-formal sectors, and maximum use will be made of the available infrastructure. Like if the town is light, nahin hai, तो सोलर पैक सोलर बैटरीज को कैसे यूज करना चाहिए तो उसके लिए काफी सारे प्रोग्राम्स रन किए गए
then 1986 के पॉलिसी में एक्शन आइटम्स में 1992 का है, जिसमें रिसेंट डेवलपमेंट उसी पे फोकस था हमारा कि एजुकेशन इसके साथ साथ इम्पोर्टेंट था कि ऑल इंडिया काउंसिल स्टडीज ऑफ ऑल इंडिया काउंसिल फॉर टेक्निकल एजुकेशन इसमें इंट्रोड्यूस की गई थी एजुकेशन डिस्टेंस लर्निंग एंड एजुकेशन टेक्नोलॉजी. Then applications of science and technology के improvement में learning centers में greater uses of education technology research में हमारे education technology को introduce किया था 1992 की policy में action points of 1986 में. Then national policy of on education 1986 में जो stress था वो हमारा था to improve the quality of education to employ educational technology. और इसमें दो सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम्स की जो बात की थी वो थी मेनली एजुकेशनल टेक्नोलॉजी स्कीम और दूसरी थी क्लास प्रोजेक्ट 1994 में आया था कंप्यूटर लिटरेसी एंड स्टडीज इन क्लास. और इसी के बेसिस पे इंफॉर्मेशन एक और पॉलिसी आई थी स्कीम आई थी बेसिकली नॉट पॉलिसी दैट इज स्पॉन्सर्ड स्कीम इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी एट द रेट 2000 स्कूल्स इन 2014 में आई थी. हमारे जो दिल्ली के स्कूल्स में और ऑलमोस्ट इंडिया में जितने भी स्कूलों में कंप्यूटर सिस्टम्स आए थे एंड जो टीचर्स रिक्रूट हुए थे टीजीटी कंप्यूटर साइंस एंड पीजीटी कंप्यूटर साइंस वो इसी पॉलिसी के जो स्कीम आई थी आईसीटी एट स्कूल स्कीम जो आई थी उसी पॉलिसी के उस पर आए थे तहत आए थे वो लोग. एंड एजुकेशन टेक्नोलॉजी को एक सिग्निफिकेंट प्लेस मिला था एक सिग्निफिकेंट रोल मिला था 2012 में जो नेशनल पॉलिसी ऑन आईसीटी एंड स्कूल एजुकेशन आई थी और इसको एक इम्पॉर्टेंट पार्ट माना गया था. और इसी के फिर एक नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क 2005 में उसमें भी इसको इम्पोर्टेंट रोल बना था और एक स्पेशल एम्फेसिस हमें आईसीटी इन एजुकेशन पे आया था. दिस पॉलिसी एंडेवर्स टू प्रोवाइड द गाइडलाइंस टू असेस द स्टेट्स इन ऑप्टिमाइजिंग द यूज ऑफ आईसीटी इन स्कूल एजुकेशन विद इन अ नेशनल पॉलिसी फ्रेमवर्क. तो जैसे मैंने बताया था कि इसके बाद हमारा क्लास प्रोजेक्ट में था जो 1994 में आया था 2004 में था तो ऐसे हमारी काफ़ी सारी स्कीम्स बीच में आती रही हैं और जिसका इम्प्लीमेंटेशन स्टेट्स में होता रहा है. नेशनल पॉलिसी जो आईसीटी स्कूल एजुकेशन की थी उसका विजन था बेसिकली कि हमारा जो यूथ है उसको प्रिपेयर करना टू पार्टिसिपेट क्रिएटिवली इन द एस्टेब्लिशमेंट सस्टेनेंस एंड ग्रोथ ऑफ ए नॉलेज सोसाइटी leading to all round socio economic development of the nation and the global competitiveness. So iske kuch isko kaise hum karenge to iske liye kuch policy goals bhi humne isme bane hue hain like to achieve the above ICT in policy in school education like will endeavor to universal equitable open and free access to a state of the art ICT and ICT enabled tools and resources to all students and teachers. NCERT ka jo curriculum hai aur hamare jo Delhi mein bhi ICT in education ka jo curriculum chal raha hai wo humne isi framework pe taiyar kiya tha aur isi policy ke under humne isko taiyar kiya tha. NCERT ka teacher curriculum ICT in education ka hai wo bhi इसी ही नेशनल पॉलिसी ऑन आईसीटी नेशनल स्कूल एजुकेशन के अंडर ही प्रिपेयर हुआ था. डेवलपमेंट ऑफ लोकल एंड लोकलाइज्ड क्वालिटी कंटेंट एंड टू एनेबल स्टूडेंट्स एंड टीचर्स टू पार्टनर इन द डेवलपमेंट एंड क्रिटिकल यूज ऑफ शेयर्ड डिजिटल रिसोर्सेज. टीचर्स की कैपेसिटी बिल्डिंग पे स्पेशल एम्फेसिस था इसमें कि उसमें उनको ट्रेनिंग कराना थ्री लेवल्स की ट्रेनिंग थी इंटरमीडिएट एडवांस मीडियम लेवल की. सो काफ़ी सारे एम्फेसिस हुए थे कि कैपेसिटी बिल्डिंग पे होना चाहिए. डिप्राइव्ड सेक्शंस के लिए आईसीटी इन एजुकेशन पॉलिसी में जगह थी. उसके बाद हमारा जो CWSN है उसके ऊपर एम्फेसिस था रिसर्च पे इवेल्युएशन पे एक्सपेरिमेंटेशन पे. तो काफ़ी सारे अप्रॉक्सीमेटली हर फील्ड में हमने ये इसमें ये कवर किया गया है नेशनल पॉलिसी ऑन आईसीटी इन स्कूल एजुकेशन पे. सो ए क्रिटिकल अंडरस्टैंडिंग ऑफ आईसीटी इट्स बेनिफिट डेंजर्स एंड लिमिटेशन. सिर्फ बेनिफिट्स नहीं इसके डेंजर्स और लिमिटेशंस क्या हो सकते हैं वो सब भी इसमें बताया गया है. सो जैसे हमने शुरू में बोला था कि एक
बहुत ही अलग सी सिचुएशन आ गई है। आज हमने सोचा भी नहीं था 5 महीने पहले या 4 महीने पहले हम ऐसे बात करेंगे, एक लाइव लेक्चर में आपके साथ हम बात करेंगे। हम लोग फेस टू फेस बात करते हैं, लाइव लेक्चर्स में बहुत कम करते हैं, लेकिन आज के टाइम पे अगर देखेंगे तो फेस टू फेस सारी मीटिंग्स, सारा क्लासेस, सब कुछ हमारा कन्वर्ट हो गया है डिजिटल मीडियम में। सो इसी के लिए MHRD ने एक कुछ गाइडलाइंस प्रिपेयर करी हैं, जो गाइड डिजिटल एजुकेशन के लिए 2020 में ये गाइडलाइंस प्रिपेयर हुई हैं, और इसका नाम रखा है प्रज्ञता। तो आपको एक्सप्लेन करूंगी प्रज्ञता का क्या मतलब है। सो अब इस सिचुएशन में अप्रोक्सीमेटली 240 मिलियन चिल्ड्रन हमारी कंट्री के अफेक्ट हुए, एंड इट्स नॉट अबाउट अस, दैट मीन्स कि हमारी सिर्फ कंट्री की बात नहीं है, ऑल ओवर वर्ल्ड हमारे सारे जितने बच्चे हैं उन सभी पे ये इफेक्ट आया है। कोई भी स्कूल ओपन नहीं है, सभी के स्कूल जैसे मैंने बताया था घर तक पहुंच गए हैं, टीचर्स हमारे रूम्स तक पहुंच गए हैं, सभी घर बैठे ही पढ़ाई कर रहे हैं, घर बैठे ही काम कर रहे हैं। तो मैं यहाँ एक और बात बोलना चाहती हूँ कि ये सिचुएशन जो हमारी आई है, हमें एक ऐसे माइंडसेट को भी तैयार करा है इसने हमें कि हम कैसी भी सिचुएशन आती है, कैसी भी परिस्थितियां आती हैं, हम उसको निपटने के लिए, उससे हम रूबरू होने के लिए तैयार रहते हैं। हमें शायद नहीं पता था कुछ टाइम पहले कि हम इतना ज्यादा ऑनलाइन पे डिजिटल मीडियम पे फोकस करेंगे, बट इस सिचुएशन ने एक बहुत ही अच्छा सुनहरा मौका दिया हम सभी को कि हमने अपना जो फेस टू फेस मोड है उसको कन्वर्ट करके डिजिटल मीडियम पे लेकर आ गए हैं। यस, आई नो कि बहुत सारे इसमें प्रॉब्लम्स भी हैं, लिमिटेशंस भी हैं, और इसके कुछ नेगेटिव इम्पैक्ट भी हैं, बट इसके साथ साथ पॉजिटिव इम्पैक्ट्स बहुत सारे हैं और जो हमें तैयार कर रहे हैं। तो मैं यहाँ एक और बात शेयर करना चाहती हूँ कि इस सिचुएशन को देखते हुए मुझे लगता है कि हमें नॉलेज बैंक ना बनाकर हमें एक इनोवेटिव बैंक बनाने की जरूरत है, जहाँ जिस भी परिस्थिति में हो वहाँ पे इनोवेटिव आइडियाज के साथ हम उसको उसका फेस करेंगे, उसका सामना करेंगे। सो गाइडलाइंस पे हम आते हैं दोबारा। MHRD और सभी स्टेट्स ने अपने कुछ इनिशिएटिव्स लिए हैं, जिसमें से MHRD के कुछ इनिशिएटिव्स की मैं यहाँ बात करूंगी। तो दीक्षा एक बहुत बड़ा इनिशिएटिव है, और हमारी ऑनरेबल फाइनेंस मिनिस्टर ऑफ गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इसको अनाउंस भी किया था कि अब ये वन नेशन वन डिजिटल प्लेटफॉर्म है, TV वन क्लास वन चैनल स्वयं, जो हम सभी जानते हैं, और हम सभी बहुत सारे उस पर कोर्सेज भी कर रहे हैं, ऑनलाइन MOOCs ऑन वेरियस टॉपिक्स है, IITPEL प्लेटफॉर्म फॉर एग्जाम प्रिपरेशन, जो बच्चे JEE IIT की तैयारी करना चाहते हैं उसके लिए IIT के प्रोफेसर्स ने असिस्टेड लर्निंग प्रोवाइड करी है, लेक्चर सीरीज प्रोवाइड करी है, स्टडी मटेरियल जो दीक्षा पे भी अवेलेबल है, इसके साथ साथ स्टडी मटेरियल बहुत डिफरेंटली एबल्ड स्टूडेंट्स के लिए NIOS ने भी प्रिपेयर किया है। ऑल दीज एरियाज ऑफ ई लर्निंग शैल बी एक्सपेंडेड एंड डेवलप्ड फर्दर सिस्टमैटिक एंड यूनिफाइड मैनर, फेज्ड मैनर। डिजिटल एजुकेशन का कॉन्सेप्ट क्या कहता है, क्या है डिजिटल एजुकेशन? डिजिटल एजुकेशन से हम अगर यहाँ समझे तो प्राइमरली कंसर्न विद द टीचिंग लर्निंग प्रोसेस यूजिंग डिजिटल मीडियम। दिस हैज इवॉल्व्ड फ्रॉम द एक्टिविटीज सच एज शेयरिंग ऑफ टेक्स्ट रिसोर्सेज एंड स्टूडेंट्स सबमिटिंग असाइनमेंट्स ऑनलाइन टू अवेलेबिलिटी ऑफ वेरियस टाइप्स ऑफ कंटेंट सच एज ऑडियो वीडियो एंड मल्टीमीडिया रिसोर्सेज। सो हम इसमें डेली नया नया एडवांसमेंट हो रहा है, वर्चुअल मीडियम्स के थ्रू हम डिजिटल रिसोर्सेज प्रोवाइड कर रहे हैं, बहुत सारे मोड्स में हम पहुंच गए हैं। तो ये हमारा एक कॉन्सेप्ट है डिजिटल मीडिया का, जो हम बात कर रहे थे कि हम टीचिंग लर्निंग प्रोसेस को अब हम ऑनलाइन और डिजिटल मीडियम के थ्रू करते हैं। विद रिगार्ड्स टू द अवेलेबिलिटी ऑफ डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर इन द स्कूल्स और इन हमारे जो सॉरी इन अवर हाउसेज, अब हम बात करते हैं क्योंकि हम घर तक हैं, हमारे स्कूल्स घर से चल रहे हैं, तो हम इंडियन हाउसहोल्ड्स की बात करते हैं, और उसमें 6 कैटेगरीज में डिवाइड किया गया है, जिसमें हाउसहोल्ड्स विद कंप्यूटर लैपटॉप स्मार्टफोन और जिसमें 4G इंटरनेट कनेक्शंस भी है, TV भी है, लैपटॉप भी है, DTH डिबल कनेक्शंस भी है, वो एक कैटेगरी है। सेकेंड कैटेगरी में स्मार्टफोन विद 4G नेटवर्क है। थर्ड कैटेगरी में स्मार्टफोन विद लिमिटेड नेट एक्सेस है, लाइक 2G 3G है या है ही नहीं। देन टेलीविजन सेट है फोर्थ कैटेगरी में विद DTH केबल कनेक्शन। उसके बाद रेडियो सेट हो सकता है या फिर एक बेसिक मोबाइल फोन, जो स्मार्टफोन नहीं है, बेसिक मोबाइल फोन है, और एक कैटेगरी में जिसमें कोई भी डिवाइस नहीं है, नो डिजिटल डिवाइस। देन टाइप्स ऑफ ओन लर्निंग एंड टीचिंग, देयर आर टू काइंड्स ऑफ
ऑनलाइन लर्निंग एंड टीचिंग जो हमारे स्कूलों में, उसको हमने दो पार्ट्स में डिवाइड, टाइप्स में डिवाइड किया है, सिंक्रोनस एंड असिंक्रोनस. सिंक्रोनस मीन्स रियल टाइम टीचिंग, कि लाइक एक क्लासरूम है जिसमें टीचर भी है ऑनलाइन और बच्चा भी ऑनलाइन है, और वो लाइव क्लासरूम की तरह कर रहे हैं कि जहाँ टीचर पढ़ा रहा है और बच्चे अपने कॉन्सेप्ट क्लियर कर रहा है. ये अभी जो दिल्ली के स्कूल्स में हमारी ऑनलाइन क्लासेस हो रही हैं, जो डीओई करा रहा है कोर एकेडमिक यूनिट के थ्रू, वो क्लासेस हमारे इस सिंक्रोनस में आती हैं. बिकॉज उन क्लासेस में बच्चा यूट्यूब के थ्रू अपने कमेंट्स करता है, अपने क्वेरीज पूछता है, और टीचर्स साथ के साथ उनका लाइव आंसर्स भी करते हैं. तो ये सिंक्रोनस मोड है जिसमें टू वे वीडियो, वन वे वीडियो, टू वे ऑडियो, ऑडियो कॉन्फ्रेंस, टू वे ऑडियो, ये सब करते हैं, और यूजिंग सैटेलाइट और टेलीकम्युनिकेशन फैसिलिटीज. सिंक्रोनस मोड, दिस इज एनी टाइम एनी वेयर लर्निंग बट नॉट कनेक्टेड ऑन रियल टाइम, जिसमें आप टीचर्स बच्चों को ईमेल्स के थ्रू, एसएमएस के थ्रू कंटेंट प्रोवाइड कराता है उनको. सपोज दीक्षा पे बोलता है कि आप दीक्षा पे ये कंटेंट अवेलेबल है, आप इसको देख लीजिए, रेडियो पॉडकास्ट और टीवी चैनल्स देख सकते हैं. सो ये असिंक्रोनस मोड है. सिंक्रोनस मीन्स रियल टाइम टीचिंग, असिंक्रोनस मीन्स एनी टाइम एनी वेयर स्टडी बट नॉट रियल टाइम टीचिंग. देन ऑनलाइन एंड डिजिटल एजुकेशन के हमारे कुछ मोड्स हैं. ऑनलाइन मोड में है जैसे when computer and smartphone with internet connectivity is available. Partially online mode hai, computer and smartphone is available, but regular internet is not available. Then offline mode hai, where internet connectivity is not available or available with very less bandwidth. Yani ke television aur radio hi available hai ya basic phone hamare paas hai. Online mode ke bhi three models hain. Hum kisi bhi model ko follow kar sakte hain isme. ऑनलाइन मॉडल यानी के आपके पास कंप्यूटर है, स्मार्टफोन है विद इंटरनेट कनेक्टिविटी. सो इसके थ्री मॉडल्स में मॉडल वन जो है वो है कि ऑनलाइन लर्नर्स को टीचर्स ने ऑनलाइन रिसोर्सेज शेयर कर दिए हैं, उसके इंस्टेंट मैसेंजर के थ्रू, मेल के थ्रू, कोई भी मीडियम हो सकता है रिसोर्सेज शेयर करने के लिए. देन स्टूडेंट्स उसको पढ़कर आएंगे, प्रिपेयर करके आएंगे और अपनी क्वेरीज टीचर से डिस्कस करेंगे थ्रू ऑनलाइन इंटरेक्शंस, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग टूल्स. तो वो कभी भी टीचर के साथ बात कर सकते हैं, एक फिक्स टाइम शेड्यूल बना के टीचर उनकी क्वेरीज को सॉल्व कर सकता है. सेकंड मॉडल है इसमें कि कंडक्ट शेड्यूल्ड ऑनलाइन क्लासेस, और उसमें प्रॉपर शेड्यूल करके ऑनलाइन क्लासेस होती है. जैसे मैंने बताया था कि हमारे जो दिल्ली के स्कूल्स में क्लास ट्वेल्थ के लिए ऑनलाइन क्लासेस हो रही हैं, वो मॉडल टू में आती हैं थ्रू एनी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग टूल, जैसे हमारे दिल्ली में यूट्यूब के थ्रू हो रही हैं. मॉडल थ्री में आता है कि लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम के थ्रू आपकी क्लासेस हो रही है, जैसे मूक्स पे हम करते हैं, उसमें टीचर्स और स्टूडेंट्स का लाइव इंटरसेशंस होना मैंडेटरी है एंड वो किसी भी फोरम और किसी भी ग्रुप्स के थ्रू कर सकते हैं. देन थ्रू दिस एलएमएस ओनली, देन ऑल द रिसोर्सेज टू बी शेयर्ड इन द एलएमएस इटसेल्फ एंड असाइनमेंट सबमिशन टू हैपन इन द आल्सो हैपेंस इन द एलएमएस. तो हम कोई एलएमएस लेकर भी हम कर सकते हैं, लाइक गूगल क्लासरूम जो है वो एलएमएस का एक पार्ट है. पार्शियली ऑनलाइन मोड, जहां पे कंप्यूटर है, स्मार्टफोन अवेलेबल है बट इंटरनेट अवेलेबल नहीं है, या 2G या 3G है जो ना के बराबर अवेलेबल होता है. सो ऐसे केसेस में क्या करेंगे, इसके लिए भी तीन मॉडल्स प्रपोज किए गए हैं. लिंक्स ऑफ रिसोर्सेज अवेलेबल है दीक्षा पाठशाला, यानी कि जो भी रिपोजिटरीज अवेलेबल हैं उनके, जो पब्लिकली एक्सेसिबल प्लेटफॉर्म से रिपोजिटरीज हैं, उनको स्टूडेंट्स के साथ या बच्चों के पेरेंट्स के साथ वो शेयर करेगी टीचर्स इंस्टेंट मैसेंजर्स के थ्रू और ईमेल्स के थ्रू, और जब उनके पास वो इंटरनेट अवेलेबल होगा बच्चों के और पेरेंट्स के पास, वो उसको देख सकते हैं. देन स्टूडेंट्स उनको डाउनलोड कर सकते हैं अपने पेन ड्राइव में, फोन में, कंप्यूटर में, और उसको ऑफलाइन यूज कर सकते हैं. उसके साथ साथ टीचर्स बच्चों को ऑफलाइन मोड में करने के लिए कुछ एक्टिविटीज भी सजेस्ट कर सकते हैं, सो दैट कि वो फर्दर एक्सप्लोर कर सकें. देन इसका सेकेंड मॉडल है जिसमें टीचर्स इंस्ट्रक्ट करता है बच्चों को कि उनके पास जो भी फिजिकली अवेलेबल टेक्स्ट बुक्स हैं और अदर रेफरेंस मटेरियल्स हैं, जो भी फिजिकली अवेलेबल है, वो उसको पढ़े और हफ्ते में एक बार, वंस इन अ वीक, इंटरेक्ट करे, टीचर इंटरेक्ट करेगा बच्चों के साथ थ्रू व्हाट्सएप, फोन का कॉल, वीडियो कॉल, जैसे भी अवेलेबल होगा,
और वो बच्चों के साथ शेयर कर, बच्चे उनसे क्वेरी पूछ सकते हैं, कंटेंट शेयर कर सकते हैं। देन इसका मॉडल थ्री है कि टीचर्स कंटेंट को डीवीडी या सीडी में डालकर क्लास वाइज टॉपिक वाइज रिसोर्सेज जो भी अवेलेबल हैं, डेमोन्स्ट्रेशन हो गया, सिमुलेशन हो गया, उन सबको डीवीडी सीडी में डालकर बच्चों के साथ शेयर करेंगे और फिर उसी तरीके से कि वीक में एक बार आके बच्चों को के साथ वो शेयर करें और उनके डाउट्स जो भी हैं उसको क्लियर करेंगे और एक्सप्लेन करेंगे कॉन्सेप्ट्स को, और एटलीस्ट वंस इन ए वीक ये करना जरूरी है। तो ये हमारे कुछ मॉडल थे पार्शियली ऑनलाइन मोड के। नाउ वी कम टू द ऑफलाइन मोड। ऑफलाइन मोड मतलब जहाँ पे आपके पास ना इंटरनेट है, ना स्मार्टफोन अवेलेबल है, टीवी सेट है आपके पास तो, या रेडियो है, तो उसमें भी हमारे थ्री मॉडल्स प्रपोज हैं इन बोथ कैटेगरी की, टीवी अगर हमारे पास है या रेडियो हमारे पास है। तो उसमें जो हमारा मॉडल वन है वो कहता है कि क्लास वाइज और टॉपिक वाइज जो रिसोर्सेज हैं वो टीवी पर ट्रांसमिट किए जाएंगे, जिसके लिए काफी सारे चैनल्स बने गए हैं, जैसे हो गया स्वयं प्रभा, हो गया वंदे गुजरात है, विक्टर चैनल है, माना टीवी है, तो ये सारे इन टीवी पर क्लास वाइज एंड टॉपिक वाइज रिसोर्सेज टेलीकास्ट हो रहे हैं। देन मॉडल टू है हमारा कि जो ये रिसोर्सेज हैं वो टीचर्स पेन ड्राइव सी डी या डी वी डी के थ्रू बच्चों को देंगे और बच्चे जो घर में टीवी अवेलेबल है उसके पे देखेंगे। देन मॉडल थ्री हमारा जो है वो ये है कि बच्चे अगर उनके घर में भी टीवी नहीं है तो बच्चे जो कम्युनिटी में कोई एक टीवी हो, जैसे अगर मैं गांव की बात करूं या कहीं पे है तो कम्युनिकेशन मतलब एक कम्युनिटी ट्रांसमिशन के लिए एक टीवी जो भी कहीं अवेलेबल है उसमें वो कंटेंट लगाकर देख सकते हैं। इसी तरीके से रेडियो है, टीवी भी नहीं है और सिर्फ रेडियो है, तो रेडियो के भी थ्री मॉडल्स इसमें प्रपोज हैं। लाइक मॉडल वन जो है वो क्लास वाइज टॉपिक वाइज ऑडियो कंटेंट ब्रॉडकास्ट करेगा और डेडिकेटेड रेडियो चैनल्स बनेंगे, बन रहे हैं इसमें AIR के सपोर्ट से, बहुत सारे फ्रिक्वेंसीज हमें मिल रही हैं। देन ऑडियो प्रोग्राम्स ऑर्गेनाइज विद थ्रू ऑल इंडिया रेडियो स्टेशन एज पर दी करिकुलर नीड्स, की जो भी टॉपिक होंगे क्लास वाइज टॉपिक वाइज वो इस पे टेलीकास्ट होंगे। देन मॉडल टू है आपका वही कम्युनिटी FM रेडियो चैनल्स यूटिलाइज टू ब्रॉडकास्ट टीचिंग लर्निंग रिसोर्सेज एट टाइम्स एंड कस्टमाइज टू एड्रेस द लोकल नीड्स। फिर इन केस वेयर रेडियो इज नॉट अवेलेबल विद स्टडी कम्युनिटी, तो उसमें क्या करते हैं कि उसमें कम्युनिटी रेडियो जो है पंचायत यूनियन ऑफिस या कहीं भी जहाँ भी बच्चे को मिल रहा है तो वहाँ पे कर ले, और एक बल्कि कहीं मुझे याद नहीं है लेकिन एक स्टेट में ये भी किया गया है कि गांव में रेडियो भी अवेलेबल नहीं था तो टीचर्स ने क्या किया कि एक लाउड स्पीकर गलियों में लगाया और एक लाइव लेक्चर लिया और जिसे लाउड स्पीकर के थ्रू सारे बच्चों ने उसको सुना, सो दैट कि मास एजुकेशन जो है उसको उसको टारगेट किया। तो जहां कहीं भी इश्यूज आ रहे हैं वहां के उस वहां उसके रिजोल्यूशंस भी आ रहे हैं, उसके उसके लिए सॉल्यूशंस भी फाइंड आउट हो रहे हैं और बहुत ही इनोवेटिव तरीके से ये सॉल्यूशंस फाइंड आउट हो रहे हैं। प्रज्ञता, जैसा कि मैंने पहले बताया था कि ये डिजिटल एजुकेशन गाइडलाइंस जो आई है ये प्रज्ञता के नाम से आई है, इसके 8 स्टेप्स हैं, इसमें 8 स्टेप्स इम्प्लीमेंटेशन के लिए जो ऑनलाइन डिजिटल एजुकेशन है। P फॉर प्लान, R फॉर रिव्यू, A फॉर अरेंज, G फॉर गाइड। तो ऐसे इसमें सारी ही जो हमारे 8 स्टेप्स हैं उनका पूरा एक प्रज्ञता नाम से उनका पूरा एक स्कीम बनाई है। सो लेट्स डिस्कस इट। मैं क्या एग्जांपल के साथ इसको डिस्कस करना चाहती हूँ जो क्लास 4 EVS चैप्टर का है, किसी स्टूडेंट के एक टीचर ने प्रिपेयर किया है। सबसे पहला है प्लान। प्लान में लेसन प्लान टीचर प्रिपेयर करेगी। देन है रिव्यू। रिव्यू मीन्स हो गया टीचर्स एक ब्रीफ सर्वे कंडक्ट करेगी बच्चों के साथ, मोबाइल के थ्रू कर सकती हैं वो, उनके घर जाके कर सकते हैं, जैसे भी जो भी फैसिलिटीज अवेलेबल है, तो एक सर्वे कंडक्ट किया जाएगा जिसमें ये पता होगा उनके जो उनके पास हाउस होल्ड जो इंफ्रास्ट्रक्चर्स अवेलेबल हैं। लाइक एक टीचर ने सर्वे किया कि उसकी 30 बच्चों की क्लास है तो उसमें उसने सर्वे पे पाया कि 15 हाउस होल्ड ऐसे हैं जहाँ पे टेलीविजन है, स्मार्टफोन है, इंटरनेट कनेक्टिविटी है, एक लैपटॉप है। 10 ऐसे घर हैं जहाँ पे स्मार्टफोन और इंटरनेट कनेक्टिविटी है, एक टीवी है बट लैपटॉप नहीं है। 4 ऐसे घर हैं जहाँ सिर्फ बेसिक मोबाइल फोन है एंड 1 इज हाउस होल्ड इज लाइक दैट दे डोंट हैव इवन अ मोबाइल। सो ये एक उसने सर्वे से टीचर ने इसको रिव्यू करा। देन उसने अरेंजमेंट क्या किया, A फॉर प्रज्ञता में P प्लान हो गया, R रिव्यू हो गया, A मीन्स अरेंज।
सो अरेंज क्या किया इस सर्वे के बाद उसने क्या हुआ कि इमीडिएट एक्शंस लिए जिस जो सी और डी कैटेगरी थी, सी में सी कैटेगरी वो थी जहाँ पे बेसिक फोन्स अवेलेबल हैं एंड डी कैटेगरी वो थी जहाँ पे कुछ भी कोई भी फोन अवेलेबल नहीं है। तो उन बच्चों के लिए उन्होंने प्लान किया कि कैसे जो मॉर्निंग में सी सी कैटेगरी के बच्चों के लिए क्या कि मॉर्निंग में उनके पेरेंट्स से बात की जाएगी। मॉर्निंग इसलिए कि उसके बाद पेरेंट्स शायद अपने अपने काम पे निकल जाएंगे और बच्चों फोन लिमिटेड होगा तो बच्चों को फिर फोन अवेलेबल नहीं होगा, इसीलिए मॉर्निंग का टाइम चूज किया गया। टीचर्स इसमें अपने अकॉर्डिंगली फैसिलिटी टाइम देख सकते हैं कि मॉर्निंग सुटेबल है या इवनिंग सुटेबल है। देन उसके बाद उसने एक थीम जो सेलेक्ट किया था उस पे उसने पेरेंट्स और स्टूडेंट्स के साथ डिस्कस किया और फैमिली में बात करी। देन उसके बाद चाइल्ड जिनका डी कैटेगरी जिनके पास बिल्कुल कोई फैसिलिटी अवेलेबल नहीं है, कोई बेसिक फोन नहीं है, तो उस केस में उन्होंने जो अपने आसपास के एरियाज में सर्च किया कि कोई ऐसा नेबर हो या कोई उनका फ्रेंड हो बच्चे का जो उसको फोन दे सकता है, तो वो उस केस में उस फोन को यूज करके टीचर्स बच्चों से और उसके पेरेंट्स से बात कर सकते हैं। देन ए और बी कैटेगरी के जो बच्चे थे जहाँ स्मार्टफोन अवेलेबल है, इंटरनेट अवेलेबल है, बी कैटेगरी में स्मार्टफोन अवेलेबल है बट इंटरनेट अवेलेबल नहीं है, तो उनके लिए 2G 3G अवेलेबल है, तो उनके लिए टीचर्स ने गूगल क्लासरूम या फिर व्हाट्सएप कॉल्स या कोई भी ऐसा मीडियम लेकर ऑनलाइन डिजिटल मीडियम लेकर क्लासेस ऑर्गेनाइज करी है करनी है। देन यॉक एंड टॉक प्रज्ञता का वाई यॉक टीचर्स विल अरेंज डाउट क्लियरिंग सेशन एंड रिमेन्स अवेलेबल एट प्री स्पेसिफाइड टाइम्स टॉक टू द लर्नर। देन असाइनमेंट्स बच्चों को हमें देने हैं और उसमें सो दैट कि बच्चे जो हैं कुछ भी क्रिएटिव करें, कुछ भी करें, जो भी उनका टॉपिक चल रहा होगा उससे रिलेटेड असाइनमेंट्स देने हैं। जैसे इसमें हमने EVS का एक चैप्टर लिया था इसमें, तो उसमें था कि ड्रॉ पोर्ट्रेट्स ऑफ हिज और हर फैमिली मेंबर्स, राइट हर इज रिलेशनशिप विद देम, प्रिपेयर ए फैमिली ट्रीज, लिस्ट देयर वर्क, ऑल्सो राइट वन थिंग अबाउट देम दे लाइक। तो ऐसे किसी भी उस पे असाइनमेंट्स बच्चों को वो दे सकते हैं। ट्रैक रखना है बच्चों का कि वो उनका क्या प्रोग्रेस रही, कैसे रही, उनको कोई इशू तो नहीं आ रहे हैं, और ये ट्रैक ईमेल के थ्रू, व्हाट्सएप के थ्रू, बच्चों के पेरेंट्स से बात करके थ्रू, फोन पे, ये सारे हम कर सकते हैं। देन ए अप्रिशिएट, जैसे हम सभी को पता है कि डिजिटल मीडियम में टीचर सामने नहीं होता है, आपके सामने एक डिवाइस होता है जहाँ से आपको ये सारी बातें सुनने को मिल रही हैं या टीचर्स को देखने को मिल रहा है, तो आप फेस टू फेस में, और इसमें यह है कि टीचर फेस टू फेस में अप्रिशिएट कर पाता है, इसमें मैंडेटरी पार्ट है कि टीचर्स को बच्चों को अप्रिशिएट करना है, उनके जो भी एफर्ट हैं, अच्छा बुरा नहीं है, जो भी एफर्ट है उसके लिए अप्रिशिएट करना है, सो दैट कि बच्चों का भी और बच्चों के पेरेंट्स का भी मोटिवेशन लेवल, उनका इंटरेस्ट लेवल बना रहे। डिजिटल गाइडलाइंस में टीचर्स के लिए, पेरेंट्स के लिए, स्कूल हेड्स के लिए, स्टूडेंट्स के लिए, सभी के लिए गाइडलाइंस तैयार की गई हैं। तो यहाँ पे मैं जो गाइडलाइंस अभी शेयर कर रही हूँ, इसमें पहली गाइडलाइन है स्कूल हेड्स के लिए और टीचर्स के लिए। जैसे हम बात कर रहे थे, टीचर्स बच्चों की लाइफ में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, उनका वो कन्वे करता है अफेक्शन, वार्म्थ, केयर, कंफर्ट, एज वेल एज कंट्रोल ऑफ द स्टूडेंट्स थ्रू वर्बल एंड नॉन वर्बल कम्युनिकेशन। उनके हाव भाव से ही पता चल जाता है कि टीचर्स, बच्चे समझ जाते हैं कि टीचर्स अभी गुस्से में हैं या टीचर्स का क्या रिएक्शन है। सो इस टाइम पे टीचर्स को बच्चों का फर्स्ट लेवल काउंसलर बनना उसकी प्राइमरीली एक रिस्पॉन्सिबिलिटी है, सो दैट उनकी मेंटल फिजिकल हेल्थ भी ठीक रहे। नीड असेसमेंट इसका फर्स्ट पार्ट है। स्कूल लीडर्स कुड कंसीडर कंडक्टिंग एन इनफॉर्मल सर्वे टू आइडेंटिफाई वेरियस फैसिलिटीज। जो मैंने बताया था कि बच्चों के घरों में क्या अवेलेबल डिजिटल डिवाइसेस हैं, उसके लिए एक सर्वे कंडक्ट करें, और सो दैट कि जो डेटा है उस डेटा के बेसिस पे वो आगे का पूरा प्लान करें कि कितने बच्चों के साथ हमें लाइव क्लासेस करनी है, कितने बच्चों के साथ हमें ऑफलाइन क्लासेस करनी है। मैं यहाँ एक एग्जांपल शेयर करना चाहती हूँ कि हमारे दिल्ली के स्कूल्स में जो सर्वे किया गया था उसमें पाया कि काफ़ी सारे बच्चों के पास बेसिक फ़ोन भी नहीं है, जो हमारे डी कैटेगरी में आ रहे हैं, जो हम अभी बात कर रहे थे ABCD की। सो उस केस में यहाँ क्या हुआ है कि जो वर्कशीट्स क्लास 1 से लेकर 11th तक की है, तो वो पेरेंट्स स्कूल से, जो भी उनका रेस्पेक्टिव स्कूल्स है, वहाँ से हार्ड कॉपी कलेक्ट कर सकते हैं बाय कीपिंग द डिस्टेंस, सोशल मेंटेनिंग द सोशल डिस्टेंस,
ऑब्वियसली जितने रूल्स रेगुलेशंस हैं वो सब फॉलो करते हुए, और लास्ट वीक एक वीक को लेकर जाता है, और नेक्स्ट वीक जब वो नई वर्कशीट लेने आता है तो वो पुरानी वर्कशीट्स का असाइनमेंट जो भी होता है उसको सबमिट करता है. तो यहाँ पे हमें हर स्टेट वाइज हर कंडीशंस के अकॉर्डिंगली अपने अपने रास्ते फाइंड आउट करने हैं. कुछ बच्चों के लिए वर्कशीट्स ऑनलाइन अपलोड की गई है और ये बच्चे डाउनलोड करते हैं और इन वर्कशीट्स को करते हैं देन अपलोड करते हैं, और इन बिटवीन अगर बच्चों को क्वेरी है कुछ है तो वो छोटे छोटे ग्रुप्स बने हुए हैं और बच्चे पेरेंट्स के साथ पेरेंट्स के माध्यम से अपने टीचर्स तक बात कर सकते हैं. क्लास ट्वेल्थ के जो बच्चे हैं क्लास ट्वेल्थ के बच्चों के हर ऑलमोस्ट हर टीचर के साथ व्हाट्सएप ग्रुप बने हुए हैं और वो अपने क्वेरीज बच्चों के साथ बच्चे अपनी क्वेरीज टीचर्स के साथ पूछ सकते हैं और टीचर्स भी उनको इमीडिएट रिप्लाई करते हैं. प्लानिंग, जैसे मैंने अभी एक्सप्लेन किया कि नीड असेसमेंट जब हुई तो उसके बाद प्लानिंग करना कि कैसे हम इसको एग्जीक्यूट करेंगे. तो मैंने अभी दिल्ली सरकार का जो हमारा इनिशिएटिव रहा है उसका एग्जांपल दिया है कि हम कैसे अब ऑफलाइन भी जाते हैं ऑनलाइन भी जाते हैं, पेरेंट्स को भी बुलाकर हम वर्कशीट्स दे रहे हैं, यूट्यूब पे क्लासेस करा रहे हैं, इसके बाद टीचर्स सोशल मीडिया के थ्रू बच्चों के साथ कनेक्शंस बनाए हुए हैं और वो सब मिलके बच्चों की जितनी प्रॉब्लम्स हैं उनको सॉल्व करने की कोशिश की जा रही है. तो स्कूल हैड्स टू टेक एडिक्वेट मेजर्स टू फैसिलिटेट आईसीटी इंफ्रास्ट्रक्चर. यहाँ हम बात करें टीचर्स के लिए तो टीचर्स स्कूल हेड की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो टीचर्स को भी आईसीटी इंफ्रास्ट्रक्चर की फैसिलिटीज प्रोवाइड करें, उनको एनकरेज करें, लीड दैम इन यूजिंग डिफरेंट आईसीटी टूल्स. बहुत सारे टीचिंग लर्निंग टूल्स हमारे हैं, असेसमेंट टूल्स हैं, वो उनकी जिम्मेदारी है कि वो उनसे मेजर एडिक्वेट मेजर्स ले कि वो फैसिलिटेट करें उनको. देन ओरिएंटेशन, क्योंकि एकदम से नया कुछ हो गया है, हमारे शायद टीचर्स इतने प्रिपेयर्ड नहीं थे, तो टीचर्स का पेरेंट्स का स्टूडेंट्स का सभी का ओरिएंटेशन होना बहुत ज़रूरी है कि हम डिजिटल टेक्नोलॉजी को अपने टीचिंग लर्निंग प्रोसेस में असेसमेंट में कैसे यूज़ करेंगे. सो वी शुड स्टार्ट दिस आई थिंक सो. देन स्कूल हेड्स जो शुड नॉट एक्सपेक्ट टीचर्स कि हमें अगर अब क्लास टीचर घर पे है तो ये एक्सपेक्टेशन करना कि 6 to 7 hours तक कंटिन्यूसली क्लासेस ले लेगा, इट्स नॉट पॉसिबल. तो वी शुड नॉट एक्सपेक्ट, स्कूल हेड शुड नॉट एक्सपेक्ट टीचर्स टू बी एंगेज इन 6 to 8 hours ऑफ ऑनलाइन टीचिंग इन अ डे. रादर कि वो टीचर्स अपना टाइम जो बचा हुआ है 2-3 घंटे उसने क्लास ले ली, देन 2-3 घंटे के बाद जो उसका टाइम बचा हुआ है वो बच्चों की नेक्स्ट क्लास लेने में उनकी प्रिपरेशन में निकाले, उसमें एक्सप्लोर करे, क्रिएट करे, लर्निंग रिसोर्सेज शेयर करे स्टूडेंट्स के साथ पेरेंट्स के साथ. बट 6 to 7 hours से ज़्यादा 2 to 3 hours से ज़्यादा वो लर्निंग ऑनलाइन क्लासेस नहीं करें. देन क्लास वाइज इंस्टेंट मैसेजिंग ग्रुप्स बनाए स्मूथ कम्युनिकेशन के बिटवीन टीचर्स एंड पेरेंट्स एंड स्टूडेंट्स. और लोअर क्लासेस में इसमें बहुत क्लियर हिदायत दी गई है कि लोअर क्लासेस में बच्चों के बिहाफ में पेरेंट्स बात करेंगे, क्योंकि हम सभी मान जानते हैं कि छोटे बच्चों को फोन या देना भी ठीक नहीं है. Then involve teachers and representatives of parents in choking out the modalities. इसके अलावा भी हमें जैसे parents के साथ मिलकर बच्चों के साथ मिलकर कुछ अलग modalities भी find out हम कर सकते हैं digital education के लिए कि बच्चे school नहीं आ रहे हैं तो parents से ही सलाह ली जाए कि वो कैसे पढ़ाएंगे. Then do not rush for the sake of completing the syllabus. भागना नहीं है हमें, सिलेबस खत्म नहीं करना है इसके पीछे. इनफैक्ट 30% सिलेबस कम होने की रिकमेंडेशन भी आ गई हैं, वो इम्प्लीमेंटेशन में है. तो हमें ध्यान रखना है कि बच्चों में उनकी लेवल एज रिसोर्स अवेलेबिलिटी और नेचर ऑफ कंटेंट के अकॉर्डिंग ही हमें सारे इंटरवेंशन करने हैं. देन प्लान ICT एनेबल्ड एंगेजिंग एक्टिविटीज विच हैव स्कोप फॉर टैपिंग द क्रिएटिव परस्यूट ऑफ द स्टूडेंट्स लीडिंग टू द एक्विजिशन ऑफ इम्पोर्टेंट लाइफ स्किल्स. If possible, parents and guardians may also be involved in the selection of appropriate resources for e-resources and ICT tools. So, मतलब जो भी आपको करना है वो parents, teachers और students, school heads को मिलकर हमें करना है, हमें different modalities find out करनी है. इसमें कुछ clear instructions, recommendations दी गई हैं कि pre-primary के लिए parents के साथ on a given day for interacting with parents, guiding them not more than 30 minutes. 30 मिनट से ज्यादा के लिए हमें नहीं उनसे बात करनी है. क्लास 1 से 12 के लिए हर स्टेट अपना एक एकेडमिक कैलेंडर तैयार कर रही है. क्लास 1 टू 12 के लिए, क्लासेस 1 से 8 के लिए इसमें जो रिकमेंडेशन है कि ऑनलाइन सिंक्रोनस लर्निंग जो है वो
के जिसके सिर्फ दो सेशंस होने चाहिए 30 to 35 minutes के मैक्सिमम. देन क्लासेस 9 to 12 के लिए 4 sessions होने चाहिए 30 to 45 minutes के, और ये हमारे यूटीज और स्टेट्स भी डिसाइड कर सकते हैं. यूज इंस्टेंट मैसेजिंग, चैट ग्रुप्स, ईमेल्स इन्वॉल्विंग पेरेंट्स फॉर शेयरिंग इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन, रिसोर्सेज, सजेशंस एंड फॉलोअप एक्टिविटीज. पोस्ट ए वीकली अनाउंसमेंट टू प्रोवाइड एन ओवरव्यू ऑफ द कमिंग वीक्स टॉपिक और रिकैप ऑफ द प्रीवियस वीक्स वर्क, सो दैट कि उन्हें पता रहे कि आने वाले टाइम में कौन सा टॉपिक होना है, या हमने जो भी टॉपिक करा है उसका फॉलोअप है या असेसमेंट है. सो वीकली अनाउंसमेंट भी इसमें होनी चाहिए. Then teachers may share e-content with the students' parents and guide them how to use those content using available gadgets at home. Provide time-to-time feedback on the responses and performance of students in assigned tasks. ये यहाँ पे कि 6 महीने बाद एग्जाम है वो नहीं है, आपको time-to-time feedbacks बच्चों को देते रहना है. Then school heads may interact regularly with the teachers and parents to get the feedback. Where parents are not in a position to support students in digital learning, suggest alternative support like peer learning, seeking help from neighbors, identified local volunteers, etc. But हमें हमेशा safety अपने mind में first concern होना चाहिए before going to the neighbors or local volunteers. So काफी NGOs भी इसमें काम कर रही हैं. Then जो भी content हम criteria prepare कर रहे हैं, content prepare कर रहे हैं, उसका अपने कुछ माइंड में ध्यान रखना चाहिए बातों का जब हम वो प्रिपेयर करते हैं. लाइक एज एप्रोप्रिएट दैट इट मैचेस विद द स्पेशल चिल्ड्रंस नीड्स, एबिलिटीज एंड इंटरेस्ट, क्लियर लर्निंग गोल्स, कंटेंट मीनिंगफुली प्रेजेंटेड, कॉन्टेक्चुअलाइज्ड एंड कल्चरली रिस्पॉन्सिव, एंड सजेस्ट एक्टिविटी दैट आर एज एप्रोप्रिएट, सिंपल टू डू एट होम, हैव लर्निंग गोल्स, फोकस ऑन बिल्डिंग कॉन्सेप्ट स्किल्स. तो होलिस्टिक डेवलपमेंट होना चाहिए बच्चों का. पेरेंट्स कैन इजीली असेस, ऐसी एक्टिविटी दे दें जिसमें हम कहें कि बच्चों को बाहर जाके कुछ करना है. ग्रुप एक्टिविटीज हम दे दें तो ग्रुप एक्टिविटी भी दें तो बच्चे वो एक्टिविटीज ऐसी दें कि जो पेरेंट्स के साथ कर सकते हैं. देन एनकरेज चिल्ड्रन टू एक्सप्लोर, ऑब्जर्व एंड एक्सपेरिमेंट. ओवरऑल हम डेवलपमेंट की बात करते हैं, होलिस्टिक डेवलपमेंट की हम बात कर रहे हैं यहाँ पे. तो बच्चों के अंदर कुछ एबिलिटीज, कुछ क्वालिटीज डेवलप होनी जरूरी है जो उनको एक्सप्लोर, ऑब्जर्वेशन, एक्सपेरिमेंटेशन यूजिंग ऑब्जेक्ट, अपने आसपास सराउंडिंग में जो अपॉर्चुनिटीज हैं उसको वो कैसे ग्रैप कर सकता है. तो ये सारी चीजें हमें ध्यान रखनी है. ऑनलाइन हम हैं आज के टाइम में, बच्चों को हम रोक नहीं सकते कि आप डिजिटल वर्ल्ड में नहीं जाएंगे. आपको जाना है, आपको इंटरनेट भी एक्सेस करना है, सभी कुछ करना है. बट एज ए पेरेंट, एज ए स्टूडेंट, एज ए टीचर, हमें कुछ साइबर सेफ्टी एंड सिक्योरिटी की कुछ ध्यान रखना चाहिए, कुछ प्राइवेसी कंसर्न्स हमें रखना चाहिए, कुछ बातों को हमें, कुछ गाइडलाइंस है जो इसमें दी गई है उसको फॉलो करना चाहिए. लाइक स्टूडेंट्स, टीचर्स एंड पेरेंट्स मे बी ओरिएंटेड टू on do's and don'ts of cyber safety and security. बहुत important है कि सबसे पहले ये do's and don'ts teachers को के साथ, बच्चों के साथ और parents के साथ share करना है. Then make students about cyber bullying and how to avoid getting bullied. आजकल हम देखते हैं काफी सारे teachers classes दे रहे होते हैं और बच्चे bully करना शुरू कर देते हैं. तो उस cases को भी avoid करना चाहिए, हमें बच्चों को समझाना चाहिए, etiquettes, ethics के बारे में बताना चाहिए कि इस तरीके से नहीं करना चाहिए, cyber bullying में आता है. And do not share. बहुत important है जो आज के time में parents को बच्चों को समझाना और teachers को बच्चों को students को समझाना बहुत जरूरी है. That do not share your personal information, textual communications, videos or images or students on social media for any purpose including advocacy and showcasing your work. Create a congenial, safe and secured online environment. So बच्चों के साथ बात करते रहना चाहिए, उन्हें बीच बीच में समझाते रहना चाहिए कि डूज क्या है, डॉन्ट्स क्या है. डिजिटल लर्निंग बहुत ही इनोवेटिव और बहुत ही पॉजिटिव इम्पैक्ट्स वाली लर्निंग होती है. बट हमें कभी नहीं भूलना चाहिए कि टेक्नोलॉजी के जहाँ फायदे भी हैं वहाँ उसके नुकसान भी हैं. तो हमें उसको, उसके जो नुकसान है, उसके जो डॉन्ट्स हैं, उसको बच्चों को अवेयर करके रखना चाहिए. टीचर्स को क्या प्रिपेयर करना चाहिए, टीचर्स की प्रिपरेशन टू फोल्ड प्रोसेस में है इसमें. The first is the requirement of teacher preparation for adopting digital technology for teaching their students more efficiently. And second is to use digital medium to keep abreast of new development in education for their personal growth. यानी कि अपनी capacity building करनी और साथ के साथ हमारे बच्चों को भी पढ़ाना है digital medium के through. Teacher must be ready to harness the potential of digital technology to keep them professionally up to date. Teachers
में एक्सप्लोर डिजिटल टेक्नोलॉजीज, LMS, वेब पोर्टल, डिजिटल लैब्स, रिपोजिटरीज हमें फाइंड आउट कर लेनी चाहिए नेशनल स्टेट लेवल पे, ग्लोबल लेवल पे. जो भी अच्छा कंटेंट हमें अभी मिले उसको हमें देखना चाहिए और सोचना चाहिए लोकल, हमारे बच्चों के लिए लोकल कंटेक्चुअलाइजेशन के अकॉर्डिंगली उनको जज करना चाहिए और उसमें एक्सप्लोर करना चाहिए. देन वेबिनार्स, ऑनलाइन ट्रेनिंग प्रोग्राम्स, कोर्सेज, ऑनलाइन कोर्सेज, ये सभी कुछ तैयार करते टीचर्स को अपने आप को अपडेट करते रहना चाहिए. देन यूज अप्रोप्रिएट टेक्नोलॉजीज फॉर टीचिंग, लर्निंग एंड असेसमेंट. यूज टेक्नोलॉजी, डिजिटल रिसोर्सेज एम्बेडेड इन अल्टरनेटिव एकेडमिक कैलेंडर्स. हर स्टेट अपना एक एकेडमिक कैलेंडर्स भी बना रही है. डिफरेंट फोरम्स के, ग्रुप्स के, कम्युनिटीज में पार्टिसिपेट करना चाहिए. साथ के साथ जो अभी हम साइबर सिक्योरिटी और प्राइवेसी की बात कर रहे थे, हमें हमारे टीचर्स को कॉपीराइट इशू, फ्री एंड ओपन रिसोर्सेज, ई कंटेंट एंड टूल्स, लर्निंग, इन सब के बारे में भी टीचर्स को प्रिपेयर रहना चाहिए. उन्हें पता रहना चाहिए कि कौन सा कंटेंट हमें यूज करना है और कौन सा, दैट मींस कि कॉपीराइट इश्यूज के बारे में टीचर्स को पता होना चाहिए और फ्री एंड ओपन सोर्सेज के बारे में. इसमें कुछ गाइडलाइंस पेरेंट्स के लिए भी दी गई हैं, लाइक कि पेरेंट्स का जो रोल है अब वो बहुत ही वाइड रोल हो गया है. पेरेंट्स अब सिर्फ एक पेरेंट की तरह नहीं रहे हैं, पेरेंट्स को टीचर का रोल भी प्ले करना पड़ रहा है. पेरेंट्स रोल नाउ विल बी एम्प्लीफाइड टू कीप देयर चिल्ड्रन एंगेज्ड इन लर्निंग एंड एट द सेम टाइम टू लुक आफ्टर देयर इमोशनल वेलबींग एज वेल एज फिजिकल हेल्थ एज द चाइल्ड विल फील अ रेंज ऑफ इमोशंस ड्यूरिंग दिस टाइम. हम सभी जानते हैं हमारे घर में सभी के बच्चे हैं और किस तरीके से बच्चों के इमोशनल इशूज आ रहे हैं, बड़े बच्चों के अलग हैं, छोटे बच्चों के अलग हैं. तो एज ए पेरेंट हमें उन सब भी बातों का ध्यान रखना है कि उनकी लर्निंग भी स्टॉप नहीं होनी है और उनके साथ साथ इमोशनली और फिजिकली उनका भी ध्यान रखना है. स्पेशली यंग चिल्ड्रंस जो हैं उनके साथ, क्योंकि टीचर सामने नहीं है, एक टाइम लिमिट है टीचर की, तो उनके साथ वोकैबुलरी एक्सप्रेस करना, उनका उनके इमीडिएट रिएक्शंस कैसे होंगे, बाद में फॉलो अप कैसे है, उनके इमोशंस कैसे होंगे, तो इसी सभी ये जो डिजिटल बिहेवियर बच्चों का है उसका रोल, उसका ध्यान रखना, वो सब अब पेरेंट्स की भी जिम्मेदारी है. इसके साथ साथ गैजेट्स कैसे यूज होंगे, जुडिशियस यूज ऑफ द इंटरनेट, जो पेरेंट्स को मॉनिटर करना है, वो सब हमें अपने बच्चों के साथ हमारे लिए ध्यान रखने वाली चीजें हैं और इसी के लिए ये गाइडलाइंस दी गई हैं. फिजिकल मेंटल हेल्थ एंड वेलबींग, हम पढ़ाई की बात कर रहे हैं, सिर्फ एकेडमिक्स नहीं है, हमें ओवरऑल होलिस्टिक डेवलपमेंट है, जिसमें बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है कि सिर्फ एकेडमिक्स नहीं, हमें हर फील्ड में अच्छा होना है तो उसके लिए आपके मेंटल हेल्थ बहुत अच्छी होनी चाहिए, वेलबींग बहुत अच्छा होना चाहिए, फिजिकली भी हम फिट होने चाहिए. बिकॉज आज का जो सिनेरियो चल रहा है उस सिनेरियो में मेंटल वीकनेस एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है और ये जो टाइम है इसमें बहुत सारे लोग डिस्टर्ब हो रहे हैं, इसमें डिप्रेशन में जा रहे हैं. तो टाइम पे बहुत ज़रूरी है कि हमें अपनी मेंटल हेल्थ का ध्यान रखना है और उसके लिए भी कुछ हमारे स्टूडेंट्स के लिए, टीचर्स के लिए, पेरेंट्स के लिए गाइडलाइन है. लाइक पेरेंट्स में इंटरेक्ट विद चिल्ड्रन ऑन अ रेगुलर बेसिस टू नो देयर फिजिकल एंड मेंटल वेलबींग. वॉच आउट फॉर साइंस ऑफ एंजाइटी, डिप्रेशन, एंगर. हम अपने में ही अगर हम पूरा दिन मीटिंग्स करते हैं, कॉल्स करते हैं, फोन पे करते हैं, तो हमारे अंदर खुद ये सारे एंगर, एंजाइटी, ये सब सिम्टम्स आने लग जाते हैं. तो बेटर है कि बच्चों को ये एज ए पेरेंट उनको ध्यान रखना कि वो इतना ज्यादा डिजिटल मीडियम से पढ़ाई कर रहे हैं तो ये सब चीजें ध्यान रखना, उनके सिम्टम्स को देखते रहना. चेक इफ द चाइल्ड इज बीइंग सीक्रेटिव, बच्चा छुपाने लग जाता है तो उस केस में भी चेक रखना चाहिए कि बच्चा आपके साथ स्क्रीन वो तो नहीं, आपके आने पर क्विकली फ्लिकर तो नहीं कर रहा है, एनक्रिप्शन सॉफ्टवेयर तो नहीं कर रहा है, हिस्ट्री डिलीट नहीं कर रहा है. सो आप अपने बच्चे की साइबर सेफ्टी के लिए और उसकी मेंटल हेल्थ के लिए आपको जरूरी है कि बच्चे के इन सब चीज़ों पे भी ट्रैक करना है. देन उसको बेसिक हाइजीन और हेल्थ के बारे में, हेल्थ लाइफस्टाइल के बारे में बताना है. कंबाइन ऑनलाइन टाइम विद फन फील्ड ऑफलाइन गेम्स भी जो है हमारे, उनको भी फोकस करना है कि आप जब एक घंटा पढ़ रहे हो तो बीच में हाफ एन आवर का ब्रेक है अगर, तो उस ब्रेक में आपको कुछ ऑफलाइन गेम खेलना है, पेरेंट्स की हेल्प करनी है, मे बी उनको किसी भी जो उनके हाउस होल्ड स्टफ्स हैं, मदर के या फादर के जो भी हैं, वो उसमें हेल्प करें. तो इस तरीके का बैलेंस बनाना बहुत जरूरी है जो इनके स्क्रीन टाइम और एक कंक्रीट प्ले टाइम के लिए बहुत जरूरी है. देन पेरेंट्स में एंश्योर दैट इन्वॉल्वमेंट ऑफ देयर वार्ड्स इन फिजिकल एक्टिविटीज सच एज योगा, एक्सरसाइज. काफ़ी सारे स्कूल्स भी अपनी क्लासेस शुरू करने से पहले योगा कराते हैं, फिजिकल हेल्थ एजुकेशन की क्लासेस होती हैं, उनकी म्यूजिक की क्लासेस होती हैं, ऑनलाइन क्लासेस होती हैं.
इनफैक्ट बहुत सारे स्कूलों ने जुम्बा क्लासेस भी शुरू करी हैं। तो बहुत सारे स्कूल्स भी एफर्ट डाल रहे हैं, पेरेंट्स भी एफर्ट डाल रहे हैं, टीचर्स भी एफर्ट डाल रहे हैं, जस्ट बिकॉज कि हमें अपने बच्चों की फिजिकल मेंटल हेल्थ वेलबींग का ध्यान रखना है। सेफ्टी मेजर्स के लिए सेफ्टी मेजर्स इसमें दिए गए हैं कुछ, लाइक कीप टीवी लैपटॉप्स कंप्यूटर्स इन ए कॉमन एरिया, बेडरूम्स में नहीं करना है, कॉमन एरिया में हमें बच्चों को ट्राई करना है कि बच्चे कॉमन एरिया में आके पढ़ें, और रिस्ट्रिक्ट द यूसेज टाइम एंड यू कैन इजीली, हम वहाँ पे बैठेंगे तो हम उसका इजीली वॉच कर सकते हैं बच्चे को, उसके क्या वो पढ़ रहा है, क्या देख रहा है, उसका स्क्रीन टाइम कितना है, तो वो सब हम ध्यान रख सकते हैं। देन डेवलप डिजिटल रूल्स इन कंसल्टेशन विद चिल्ड्रन, बच्चों के साथ बैठ के बात करिए और एक रूल्स बनाइए कि स्क्रीन टाइम कितना होना चाहिए, इंटरनेट सेफ्टी रूल्स क्या है, आपको टीवी कितनी देर देखना है, वेब सर्फिंग करनी है तो कितनी देर करनी है, तो रेगुलरली अपने बच्चों के साथ बात करते रहिए। देन डिस्कस विद चिल्ड्रन अबाउट नेटिकेट्स लाइक नॉट टू पोस्ट हर्टफुल मैसेजेस अबाउट अदर्स, नॉट टू पोस्ट फोटोज वीडियोज एंड इन्फॉर्मेशन विदाउट परमिशन टू दैट पर्सन ऑनलाइन, हमें किसी के भी फोटो या वीडियो शेयर नहीं करना चाहिए, इट्स अ क्राइम। Then think before posting one's photos, videos or other data in a social media, other places. उसके अलावा if aware UV में use parental control devices, हमारे devices आजकल जो smart devices हैं उसमें सब में parental control होता है, हम browsers पे भी safe search option डाल सकते हैं, तो कुछ एक बातें हमें ध्यान रखनी चाहिए। Teaching and learning, then have a regular communication channel with the schools to better monitor and help children in their groups. In their progress, like counselor के साथ, teachers के साथ, staffs के साथ regular communication होती है। Try to create and maintain a routine for your child, particularly the younger ones with respect to all daily activities. Then consult with teachers, parents of other children and create simple yet effective learning plans by reflecting the following questions, like what would the child learn this week? How will children receive the digital resources, instructions and support? How will I know that my children are learning? Ensure that your child use assistive aids. आपके बच्चे को अगर specs लगे हुए हैं तो आपको ensure करना है कि बच्चा specs पहनकर ही online sessions attend करेगा. And do not force the child to sit continuously in the front of TV, laptop. की बच्चा पढ़ रहा है तो उसे force नहीं करना है कि वो continuously बैठे. In fact, उसको आप force करिए कि वो उठे और थोड़ा घूमे class के बीच में, अगर आधा घंटे का gap है या 15 मिनट का है उसमें जाके वो थोड़ा स्ट्रेच आउट करे, थोड़ा एक्सरसाइजेस करें। पेरेंट्स स्टूडेंट्स के लिए भी इसमें कुछ गाइडलाइंस दी हुई हैं, लाइक कि मोस्ट इंपॉर्टेंट स्टेक होल्डर्स एंड प्राइमरी बेनिफिशरीज ऑफ स्कूल एजुकेशन आर स्टूडेंट्स। तो जो गाइडलाइन हमारी है वो मेंटल एंड हेल्थ एंड मेंटल वेलबींग के लिए है, जो उनकी जो लर्निंग है उसको कंटिन्यू करेगा, उसको मेंटेन करेगा। बैलेंस्ड ऑनलाइन एंड ऑफलाइन एक्टिविटीज, दोनों ही एक्टिविटीज में टीचर्स को इंश्योर करना चाहिए कि बच्चे को ऑनलाइन एक्टिविटीज के साथ साथ ऑफलाइन एक्टिविटीज दें और इंश्योर करें कि वो बच्चा बैलेंस बना के रखे दोनों। मेंटेन ए शेड्यूल फॉर स्लीप, फूड, नोटिंग, टाइम स्पेंड ऑन द इंटरनेट फॉर लर्निंग एंड टाइम स्पेंड ऑन द इंटरनेट फॉर सोशलाइजिंग। बिसाइड्स ऑनलाइन लर्निंग एवरी डे रीड फ्रॉम टेक्स्ट बुक्स एंड रीड अदर बुक्स एज वेल। एज ए फॉलो अप टू ऑनलाइन क्लासेस एक्सप्लोर फर्दर एक्टिव एक्सपेरिमेंट्स एंड क्रिएटिव एक्सप्रेशंस। नोट्स ले और नोट्स के साथ साथ वो ऑनलाइन क्लासेस के नोट्स ले और उसको ऑफलाइन रिव्यू भी करें। ड्यूरिंग ऑनलाइन एक्टिविटीज हमारे स्मॉल ब्रेक थे, जैसे हम अभी बात करते हैं स्मॉल ब्रेक ले, स्टैंड खड़े होके घूमें एंड स्क्रीन से थोड़ा दूर जाएं, स्ट्रेच आउट करें। सो ये सब चीज़ें बहुत जरूरी हैं। इंपॉर्टेंटली कि रात में सोने से पहले करीब 40 से 30 मिनट पहले तक अपने फोन्स को और जो भी आप इंटरनेट पे काम कर रहे हैं उसको रोक दें, सो दैट कि जस्ट बिफोर द स्लीपिंग मेक्स द ब्रेन एक्टिविटीज एंड मेक्स इट डिफिकल्ट फॉर द ब्रेन एंड बॉडी टू रिलैक्स। ऑन जो CWSN के बच्चे हैं उनके लिए भी इसमें कुछ गाइडलाइंस क्रिएट की हैं, लाइक डेवलप एंड आइडेंटिफाई यूज रिसोर्सेज लाइक ऑडियो बुक्स, टॉकिंग बुक्स, साइन लैंग्वेज वीडियोज, ऑडियो टेक्टाइल एंड मटीरियल्स। Chapters prepare करें in advance so that they may be shared with the CWSN prior to the actual group's teaching. उनके CWSN जो बच्चे हैं उनके साथ वो शेयर करें और उसी तरीके से उनको प्रिपेयर करें। Then CWSN may be encouraged to watch programs in sign language, like
एनआईएस ने जो अपने एक साइन लैंग्वेज का टीवी चैनल है वो देखें, या कोई और प्रोग्राम साइन लैंग्वेज पर है तो उसको देखें. अलाउ फ्लेक्सिबल फ्लेक्सिबल वेज, उनको हर तरीके से अलाउ करना चाहिए, फ्लेक्सिबिलिटी उनको देनी चाहिए प्रोजेक्ट्स में, होमवर्क्स में, असाइनमेंट्स करने में, कंप्लीटेड टास्क में, तो फ्लेक्सिबिलिटी उनको अलाउ करनी चाहिए. स्पेशली कंटेंट फॉर विजुअली एंड हियरिंग एम्पेयर्ड के लिए NIOS ने कुछ कंटेंट प्रिपेयर किया है जो हमारे जो NIOS के यूट्यूब चैनल पे अवेलेबल है. अप्रॉक्सीमेटली 270 वीडियोस हैं जो साइन लैंग्वेज में है अक्रॉस 7 सब्जेक्ट्स. इसके साथ साथ जो बच्चे IIT JEE की प्रिपरेशन कर रहे हैं उनके लिए IIT प्रोफेसर्स ने एक प्लेटफॉर्म चलाया है, दैट इज IIT PEL. वो उसका एक्सप्लेनेशन है IIT प्रोफेसर्स असिस्टेड लर्निंग, जो लेक्चर सीरीज है और ये बच्चों को हेल्प करती है IIT JEE की में की प्रिपरेशन में. ये ब्रॉडकास्ट होता है स्वयं प्रभा चैनल पे. देन नेशनल टेस्ट अभ्यास एक पर्सनलाइज अडेप्टिव लर्निंग पब्लिकेशन है फॉर स्टूडेंट्स एनरोलिंग इन कॉम्पिटेटिव एग्जामिनेशन कंडक्टेड बाय द नेशनल टेस्टिंग एजेंसीज. तो ये थी हमारी डिजिटल गाइडलाइंस. अब हम बात करेंगे इनिशिएटिव्स SCERT ने डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन में स्टेट लेवल पे लिए गए हैं अभी तक ICT में. जब ये कोविड की सिचुएशन आई थी, मैं उस टाइम की अगर बात करूं तो उस टाइम पे स्कूल एजुकेशन में एकदम से हमारा मोड चेंज हुआ और हम डिजिटल मोड में आ गए और काफ़ी सारे इनिशिएटिव्स दिए गए, बहुत सारे इनोवेटिव आइडियाज दिए गए और जो सक्सेसफुल भी हुए. ऑनलाइन और SMS IVR सपोर्टेड लर्निंग प्रोवाइड की बच्चों को उनके घरों में, जितने भी दिल्ली गवर्नमेंट के स्कूल्स के बच्चे थे सभी को. पेरेंटिंग एट द टाइम ऑफ कोरोना हमारे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर श्री अरविंद केजरीवाल जी ने लॉन्च किया, सो दैट कि एवरी होम ए स्कूल एंड एवरी पेरेंट ए टीचर की पॉलिसी पे हम फॉलो कर सकें. इसके साथ साथ बहुत सारे प्रोग्राम शुरू किए गए. क्लास 12th के लिए ऑनलाइन क्लासेस शुरू की गई हैं लाइव, जैसे मैंने बताया था कि बच्चे उसको लाइव लेते हैं और बच्चे अपनी क्वेरीज को यूट्यूब पे भी पूछ लेते हैं, उसके आंसर्स साथ के साथ हमारे टीचर्स देते हैं. इसके अलावा बच्चे और टीचर्स एक क्लोज ग्रुप में भी बात करते हैं और अपनी क्वेरीज वहाँ भी पूछ सकते हैं. क्लास 1 से 12 के लिए वर्कशीट्स दी जा रही हैं, जो वर्कशीट्स एक पोर्टल पे अपलोड होती हैं और साथ के साथ हमारा जो दिल्ली का दीक्षा पोर्टल है लीड पर भी ये सारी वर्कशीट्स अवेलेबल हैं और ऑनलाइन क्लासेस भी अवेलेबल हैं, तो ये वहाँ पे भी अपलोड हो रही हैं सो दैट कि बच्चे उसको कभी भी एक्सेस कर सकते हैं. हर रोज इंग्लिश और पर्सनालिटी डेवलपमेंट की क्लासेस हुई क्लास 12th के और 10th के बच्चों के लिए. ऑनलाइन मैथ्स क्लासेस हुई 9th के बच्चों के लिए. इसके साथ साथ हमारा एक फ्लैगशिप प्रोग्राम है डिजिटल एंटरप्रेन्योरशिप माइंडसेट करिकुलम, विच वाज लॉन्च्ड बाय दिल्ली गवर्नमेंट इन लास्ट एकेडमिक सेशन 2019-20 फॉर द स्टूडेंट्स ऑफ क्लास 9 to 12. तो लास्ट ईयर वो हमारी क्लासेस में होता था, एक एक पीरियड होता था, बट अब बच्चे तो स्कूल नहीं जा रहे हैं, क्लासेस नहीं हो रही हैं, तो इसको हमने कन्वर्ट किया डिजिटल EMC में, दैट इज डिजिटल एंटरप्रेन्योरशिप माइंडसेट करिकुलम. और इसमें हम एक्टिविटीज जो हैं डिजिटल एक्टिविटीज प्रिपेयर करते हैं और हम SCERT दिल्ली के यूट्यूब चैनल पर उस पर अपलोड करते हैं और अपने टीचर्स के थ्रू एंड जो SMS फैसिलिटी है दिल्ली गवर्नमेंट के स्कूल की, उसके थ्रू हम बच्चों तक इंफॉर्मेशन देते हैं और बच्चे उसको ऑनलाइन एक्सेस करते हैं और उसके बाद वो रिस्पॉन्सेज हमें वापस टीचर्स के थ्रू देते हैं. इसके साथ साथ हमने इसमें लाइव एंटरप्रेन्योर इंटरेक्शंस भी किए हैं, हम एंटरप्रेन्योर्स को ऑनलाइन बुलाते हैं और हमारे बच्चों के साथ उनका इंटरेक्शंस कराते हैं. इसमें हम बच्चों से लाइव क्वेश्चंस भी लेते हैं यूट्यूब के माध्यम से और जो बच्चे हमारे साथ प्लेटफॉर्म पे जुड़े हुए होते हैं उसके माध्यम से. इसके साथ साथ हैप्पीनेस मिशन बुनियाद और जनरल एक्टिविटीज भी हुई हैं क्लास KG से 8th के बच्चों के लिए. एक और प्रोग्राम शुरू किया गया है इसमें ऑनलाइन हैप्पीनेस क्लास फॉर फैमिली, जिसमें 15 सेशंस हुए थे, पेरेंट्स और चिल्ड्रन बच्चे सब एक साथ इसमें करते थे और अप्रॉक्सीमेटली 40,000 फैमिलीज ने इस प्रोग्राम में पार्टिसिपेट किया था. अबाउट 9 लाख स्टूडेंट्स एंड पेरेंट्स ऑफ दिल्ली गवर्नमेंट रीच्ड. लाइव ऑनलाइन क्लासेस जैसे मैंने अभी बताया था कि यूट्यूब के थ्रू होती हैं, टीचर्स पार्टिसिपेट कर सकते हैं. डेली 90 मिनट्स के सेशन होते हैं, इसमें 54 टीचर्स जो दिल्ली गवर्नमेंट के हैं 11 सब्जेक्ट्स के वो इसमें बट कंटिन्यूसली वो इसमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं, वो सेशंस बना रहे हैं, ऑनलाइन क्लासेस ले रहे हैं और 85% से ज़्यादा बच्चों के इसमें अटेंडेंस रहती है.
और अभी तक का जो हम देख रहे थे इसमें मैक्सिमम अटेंडेंस जो गई वो एक इंग्लिश के लेक्चर की थी जिसमें 1,17,000 बच्चों ने पार्टिसिपेट किया। सो ऐसे बहुत सारी चीजें, बहुत सारे इनिशिएटिव्स हमारे चल रहे हैं और आगे चल के हम शायद क्लास 11th के लिए भी ऑनलाइन क्लासेस शुरू करने जा रहे हैं। देन एवरी डे इंग्लिश एंड पर्सनैलिटी डेवलपमेंट, जैसे मैंने बताया था कि क्लास 10th और 12th के बच्चों के लिए ये रोज इंग्लिश एंड की एंड पर्सनैलिटी डेवलपमेंट की क्लासेस हो रही हैं। इसमें सबसे जो मोस्ट पॉपुलर एक्टिविटीज रही वो रही थी संडे ग्रामर गेम्स एंड वर्कशीट्स की, स्पोर्ट्स एंड हॉबीज एक्टिविटीज थी, फ्रेंड्स मेकिंग थी, मीडिया लिटरेसी थी। तो ये काफ़ी सारी चीज़ें इसमें कराई गई थी। देन बिटवीन फर्स्ट एंड सेकेंड असेसमेंट कंडक्टेड एंड एट एन इंटरवल ऑफ 10 days और अप्रॉक्सीमेटली 70% इंक्रीज हुआ था 29% टू 41% से हमारा असेसमेंट स्कोर। ऑनलाइन मैथ क्लासेस होती है क्लास 9th के बच्चों के लिए एंड इसमें 56 टीचर्स हैं जो ये सारी हेल्पलाइन सपोर्ट कर रहे हैं, बच्चों को रेगुलरली टच में रहते हैं, उनसे बात करते हैं अपार्ट फ्रॉम देयर रेगुलर टीचर्स। रेगुलर टीचर्स तो उनके साथ टच में हैं, उनसे बात करते हैं, उसके अलावा 56 टीचर्स जो इस तरीके की हेल्पलाइंस को मैनेज कर रहे हैं। डिजिटल एंटरप्रेन्योरशिप माइंडसेट करिकुलम, जैसे मैंने बताया कि हम डिजिटल EMC एक्टिविटीज बनाते हैं, उनको यूट्यूब पे अपलोड करते हैं और बच्चों को एक्सेस देते हैं, बच्चे उसको देखते हैं और रिस्पॉन्स बैक करते हैं एंड हमारी काफ़ी पॉपुलर हो रही है एक्टिविटीज। इसमें अप्रॉक्सीमेटली 30,000 से लेके 85,000 तक बच्चों ने इनको देखा है एक्टिविटीज़ को और इनके रिस्पॉन्सेज दिए हैं। हमारे जो लाइव एंटरप्रेन्योर इंटरेक्शंस हैं वो भी काफ़ी सक्सेसफुली चल रहे हैं एंड इसमें हम काफ़ी सारे थीम्स पर बात करते हैं लाइक क्रिएटिविटी, सेल्फ अवेयरनेस, टेक्नोलॉजी, मैनेजिंग फियर, ड्रीम बिग, डिसीजन मेकिंग एंड शेयर्ड लाइक दिस। हम बहुत सारी चीज़ों पे बात करते हैं, हैप्पीनेस मिशन, बुनियाद, जनरल एक्टिविटीज, ये सब भी हमारे स्कूलों में अभी चल रहा है। इनकी IVR के थ्रू एक्टिविटीज कराई जाती हैं कि लाइक पेरेंट्स मिस कॉल करते हैं और उसके बाद वो उनको एक्टिविटीज बताई जाती है और पेरेंट्स एक्टिविटीज को करते हैं। लगभग 25 स्टोरीज और एक्टिविटीज अल्टरनेट डेज पे होती हैं ये मिशन बुनियाद की एंड 25 स्टोरीज और एक्टिविटीज ही हैप्पीनेस की इसमें कवर हुई थी। ये मई में, अप्रैल से मई में हुआ था। टीचर एजुकेशन में भी बहुत सारे ICT इनिशिएटिव्स लिए गए हैं लाइक ऑनलाइन कैपेसिटी बिल्डिंग प्रोग्राम, हमारा एक बहुत बड़ा प्रोग्राम है जिसमें ये हमारा चल रहा है। दिल्ली दीक्षा पोर्टल है, डिजिटल एंटरप्रेन्योरशिप माइंडसेट करिकुलम है। इसके साथ साथ SCERT और दिल्ली डाइड्स के में हमने, क्योंकि हमारी फेस टू फेस ट्रेनिंग नहीं हो रही है तो इसके लिए हमने कोशिश करी है कि टीचर्स को लर्निंग स्टॉप नहीं होनी चाहिए, तो एक ये सीरीज शुरू करी गई है, लेक्चर सीरीज है ये। इसके साथ साथ एक इंटरनेशनल वेबिनार भी हो चुका है, ऑनलाइन क्लासेस हो रही हैं BEd और DLed के बच्चों के लिए और यहाँ पर हम रुकने वाले नहीं हैं। हमारी बहुत सारे आगे के प्लान हैं जिसमें एक दो और इंटरनेशनल वेबिनार्स हैं, लेक्चर सीरीज हैं, जो हम इस डिफिकल्ट टाइम में हमारे टीचर्स की लर्निंग स्टॉप ना हो। जैसे हमने बताया था कि डिजिटल गाइडलाइंस में भी ये बोला गया है कि रेगुलरली टीचर्स की कैपेसिटी बिल्डिंग करते रहनी है, तो वो करने के लिए बिकॉज SCERT का मैंडेट है तो हम उसमें तत्पर हैं और अपनी तरफ से पूरे प्रयास कर रहे हैं। तो इसके साथ साथ हमने काफ़ी सारे इनिशिएटिव्स इसमें किए हैं। ऑनलाइन कैपेसिटी बिल्डिंग प्रोग्राम में हमने लॉकडाउन में जिस टाइम पे प्रॉपर लॉकडाउन था हमारे टीचर्स की हमने ट्रेनिंग कराई एंड मार्च और अप्रैल में, अप्रैल और मई में ये ट्रेनिंग हुई थी एंड इसमें अप्रॉक्सीमेटली 58 टीचर्स ट्रेन किए गए थे इन टू डिफरेंट टॉपिक्स लाइक एलिमिनेटिंग कॉर्पोरल पनिशमेंट एंड एंटरप्रेन्योरशिप माइंडसेट करिकुलम का ओरिएंटेशन। सो इट्स एन बिग अचीवमेंट फॉर अस कि हमने उस टाइम पे भी अपनी टीचर्स के कैपेसिटी बिल्डिंग को स्टॉप नहीं किया है और उसका ध्यान रखते हुए अपने ऑनलाइन उनकी ट्रेनिंग शुरू कराई है। लास्ट ईयर हमने जब ये 2 साल पहले करिकुलम शुरू किया, ऑनलाइन कैपेसिटी बिल्डिंग प्रोग्राम शुरू किया था, तो इसकी इफेक्टिवनेस भी हमने चेक करी और एक रिसर्च स्टडी करी एंड लेट मी शेयर विद यू कि इसमें बहुत ही पॉजिटिव इम्पैक्ट आया, हमें दिखा था कि हमारे टीचर, इसका ऑब्जेक्टिव्स में टीचर पैडागोजी एफिशिएंसी, टीचर एम्पावरमेंट, स्टूडेंट एंगेजमेंट, इन सब पे हमने फोकस किया था इसके ऑब्जेक्टिव्स पे और ये बहुत ही अच्छे से चला था और इस बहुत ही अच्छे से हमें इसके रिजल्ट दिखाई दिए हैं और इम्पैक्ट हमें क्लियरली दिखाई दिया था ऑनलाइन कैपेसिटी बिल्डिंग प्रोग्राम का। अभी हमने लास्ट 3 जुलाई को ये दीक्षा लॉन्च किया है दिल्ली का लीड पोर्टल।
2017 से हमारे यहाँ पे 18 से हमारे यहाँ पे चल रहा है दीक्षा, बट हमने अभी इसका लर्निंग प्लेटफॉर्म यूज लॉन्च किया है लीड नाम से, दैट इज लर्निंग थ्रू ई रिसोर्सेज मेड एक्सेसिबल फॉर दिल्ली। और इसमें हम काफी काम कर भी चुके हैं, लाइक हम अपने एकेडमिशियंस की, मेंटर टीचर्स की, प्रोग्राम मैनेजर्स की एक टीम डेवलप कर चुके हैं, हम अपने ऑफिसर्स की ट्रेनिंग करा चुके हैं, और हम अपने काफी सारे टीजीटी कंप्यूटर साइंस जो हमारे टीचर्स हैं उनकी भी ट्रेनिंग करा चुके हैं। एससीईआरटी दिल्ली का जो फ्लैगशिप प्रोग्राम है एंटरप्रेन्योरशिप माइंडसेट करिकुलम, उसके मैनुअल्स पे हमने ऑलरेडी अपना क्यूआर कोड दिया था सो दैट कि ये एनर्जाइज टेक्स्ट बुक्स हम बना सकें, और आप उस क्यूआर कोड को स्कैन करेंगे तो आपको बहुत सारा कंटेंट, डिजिटली जो कंटेंट है वो अवेलेबल होगा। देन क्रिएशन ऑफ डिजिटल लाइब्रेरी हमने इसमें किया था जो क्लास 10th के लिए। चलिए दीक्षा, इसमें अभी तक मैं आपसे स्टेटस शेयर करूँ तो 10,000 से ज़्यादा कॉन्टेंट पीसीज इस पर अपलोड हो चुके हैं, 200 टेक्स्ट बुक्स लाइव हैं इसमें, 1500 आवर्स ऑफ कॉन्टेंट प्लेड एवरी डे, मतलब 1500 घंटे का कॉन्टेंट डे रोज प्ले हो रहा है, 35,000 से ज़्यादा इसमें प्लेज हमें रोज मिलते हैं, एंड अभी तक मैं डेटा शेयर करूँ तो 850,000 प्लेज हमें आज तक की डेट में मिल चुके हैं। हमने इन सर्विस टीचर ट्रेनिंग जो इसका टीचर प्रोफेशनल डेवलपमेंट प्रोग्राम भी शुरू कर दिया है, हमारी फर्स्ट ट्रेनिंग इसकी लॉन्च हुई थी 3 जुलाई को, एंड अप्रॉक्सीमेटली 30,000 टीचर्स को इसमें हमने ट्रेन किया था, एंड वी आर कंटिन्यूसली फोकसिंग ऑन डूइंग द ट्रेनिंग ऑन थ्रू दिस टीचर प्रोफेशनल डेवलपमेंट। जैसे मैं बता रही थी क्लास 10th के लिए हमने इसमें डिजिटल लाइब्रेरी क्रिएट करी है, डिफरेंट सब्जेक्ट्स लाइक मैथ, साइंस, सोशल साइंस एंड इंग्लिश, हमने 170 वीडियो कॉन्टेंट पीसेस अपलोड ऑलरेडी कर चुके हैं दीक्षा पे, एंड इसकी हार्ड कॉपी भी प्रिपेयर है। इसके अलावा दिल्ली ने अपना एक जो हमारी नेशनल ICT एट स्कूल स्कीम थी उसके अंडर ICT इन एजुकेशन करिकुलम फॉर स्टूडेंट्स डेवलप किया था, जो क्लास 6 से 10th के बच्चों के लिए था, जिसमें हमारा जो फोकस था वो था प्रोग्रामिंग, ग्राफिक्स एंड एनिमेशन, डेटा रिप्रेजेंटेशन प्रोसेसिंग, ऑडियो विजुअल कम्युनिकेशन सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन। ये इम्प्लीमेंट हुआ था September 2016 में। इसी के फॉलोअप में हमने बच्चों के लिए टेक्स्ट बुक्स बनाई थी और टीचर्स के लिए मैनुअल बनाया था जो पूरे कंप्लाइंस में था टेक्स्ट बुक्स के साथ। और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ जो मैं आपसे शेयर करना चाहती हूँ, इसमें जो राइटिंग स्टाइल था वो नैरेटिव था, दैट इज प्योरली कन्वर्सेशन बिटवीन टीचर्स एंड स्टूडेंट, एक क्लासरूम के सिनेरियो में हमने ये पूरा नरेशंस में बनाया हुआ है, एंड ये हमारा हिंदी और इंग्लिश मिक्स लैंग्वेज में है, हिंदी में हमारा पूरा कन्वर्सेशन है और जितने भी टेक्निकल टर्म्स हैं वो हमारी इंग्लिश में है। क्लास 6, 7, 8 की हम ऑलरेडी ये बुक्स बना चुके हैं। इसके अलावा इसको एक कंप्लीट पैकेज देने के लिए हम इसका एनिमेटेड कंटेंट भी डेवलप कर रहे हैं, कुछ कंटेंट हम ऑलरेडी डेवलप कर चुके हैं और जो SCERT दिल्ली का यूट्यूब चैनल है उस पर वो कंटेंट अवेलेबल है और आपको मिल जाएगा। इसके साथ साथ SCERT अपने टीचर्स को सपोर्ट करने के लिए रेगुलरली मटेरियल तैयार करता रहता है, और जो हमारे टीचर्स को हम हार्ड कॉपी फॉर्म में ट्रेनिंग्स में भी देते हैं, बट वो कंटेंट हार्ड कॉपी फॉर्म में ना रह के हमने उस कंटेंट को डिजिटाइज कराया, ईपब फॉर्मेट में कन्वर्ट कराया, और अप्रॉक्सीमेटली 125 ऐसा कंटेंट अवेलेबल है हमारे पास जो ईपब फॉर्मेट में है। ये कंटेंट ई पाठशाला पर भी है और साथ के साथ ये कंटेंट हमारा हम दीक्षा पर भी अपलोड कर रहे हैं, वी आर इन प्रोसेस ऑफ अपलोडिंग दिस कंटेंट। के साथ साथ हमने कुछ एजुकेशनल वीडियो प्रोग्राम्स भी डेवलप किए हैं जो हमारी वेबसाइट पर अवेलेबल हैं। टीचर हमारे TGT कंप्यूटर साइंस हैं, उनको उनके ट्रेनिंग भी कराई है, जो ट्रांजेक्शन मेथडोलॉजी हम फॉलो करना करते हैं ICT इन एजुकेशन में, अपने सारे टीचर्स को से वेल वर्स्ड कराया है और फोकस किया है कि वो उसी ट्रांजेक्शन मेथडोलॉजी पे करें। इसके साथ साथ दीक्षा की भी उनकी हमने ट्रेनिंग कराई थी। तो मैं यहाँ पे ये बोलना चाहती हूँ कि ये हमें बहुत इम्पोर्टेंट और बहुत ही सुनहरा मौका मिला है जिसने हमारे सबके अंदर जो इनोवेटिव आइडियाज थे, जो हम डिजिटल क्लासरूम की बात करते रहते थे, उसको साकार करने में हेल्प करी है। हर अपॉर्चुनिटी, हर जो भी प्रॉब्लम है उसको अपॉर्चुनिटी में बदलना ही हमारा एक एंटरप्रेन्योरियल माइंडसेट होता है। सो ब्लेंडेड लर्निंग इज एन अपॉर्चुनिटी फॉर रेडिकल इम्प्रूवमेंट इन एजुकेशन बिकॉज लर्निंग कैन हैपन बियॉन्ड स्कूल। अब हमें ये पता चल गया है कि सिर्फ स्कूल की चार दीवारी में लर्निंग नहीं हो सकती है, लर्निंग कभी भी हो सकती है और कहीं भी उस चार दीवारी के बाहर भी हो सकती है। लर्निंग कैन हैपन एनीवेयर
एनीवन, नॉट जस्ट वन टीचर. एक टीचर सिर्फ नहीं पढ़ाता, कोई भी लर्निंग करा सकता है. स्टूडेंट कैन टीच अदर स्टूडेंट्स. पीयर लर्निंग पे इसमें हमें पता चला है एक टीचर हजारों बच्चों को पढ़ा सकता है. और सबसे इम्पॉर्टेंट पार्ट, पेरेंट्स भी टीचर्स का रोल प्ले कर रहे हैं आज के टाइम पे. तो पेरेंट्स कैन बी टीचर्स. सो पेरेंट्स की जो एक पेरेंटल इमेज थी उसमें अब एक टीचर की भूमिका भी आ गई है. देन कोलैबोरेशन एंड शेयरिंग बिकम्स द न्यू नॉर्मल. अब हम जो भी है शेयर करते हैं, कोलैबोरेट करके कुछ नया डेवलप करने की कोशिश करते हैं. देन परहैप्स दिस इज अवर चांस फॉर ऑल किड्स एक्सेस एन एक्सीलेंट एजुकेशन. बिकॉज जिस मोड में हम बच्चों को पढ़ा रहे थे, पढ़ रहे थे, उस मोड में हमने कुछ एक्स्ट्रा ही इनोवेट किया है. एक्स्ट्रा इनोवेशन हम लेकर आ रहे हैं डे बाई डे. नई नई इनोवेशन आ रही है टेक्नोलॉजी वाइज. सो ये हमें जो हमें टाइम मिला है, ये टाइम पीरियड है, ये हमें एक एक्सीलेंट एजुकेशन के लिए तरफ लेकर जा रहा है जो हमारे बच्चों को प्रोवाइड हम करवा सकते हैं. थैंक यू वेरी मच. Thank you very much, Dr. Sapna Yadav, for addressing this interesting topic and providing valuable information about ICT education. Now, I would like to request some questions which comes from our LNS YouTube channel. Question asked by a student from Dait Daryaganj. His question is, please give some suggestions for students who can't be able to access mobile for online learning. Yeah, the button. इसके लिए कि जो लोग एक्सेस नहीं कर पाते हैं मोबाइल ऑनलाइन लर्निंग के लिए, तो उनके लिए क्या सॉल्यूशंस हैं, क्या सजेशंस आप देना चाहोगे? सो अभी हम जो गाइडलाइंस डिस्कस कर रहे थे उसमें एक बहुत ही क्लियर मॉडल है जिसमें ये बताया गया है कि अगर बच्चों के पास फोन अवेलेबल नहीं है, कोई भी बेसिक फोन भी अवेलेबल नहीं है, किसी भी तरीके की फैसिलिटी अवेलेबल नहीं है, तो उस केस में दो तीन सपोर्ट्स हम अपने कर सकते हैं. पीयर लर्निंग, स्टूडेंट्स में टेक हेल्प फ्रॉम देयर कोलीग्स, मतलब जो टीचर स्टूडेंट्स हैं उनके साथ वाले जो उनके फ्रेंड्स हैं उनकी हेल्प ले सकते हैं. और साथ के साथ कोई ऐसा नेबर या कोई रिलेटिव जिसके पास फ़ोन अवेलेबल है वो उसका फ़ोन यूज़ कर सकते हैं. एंड इनफैक्ट इसमें सबसे ज़्यादा मैंने पहले भी बताया था, सेफ्टी का ध्यान रखते हुए हमें ये सारी चीज़ें करनी है. सो पीयर लर्निंग इम्पॉर्टेंट पार्ट इसमें रोल प्ले करेगी. साथ के साथ आपके जो नेबर में या आपके रिलेटिव या जो आपके साथ आप जिसका भी फोन इजीली आपके पास एक्सेसिबल हो आप उसकी हेल्प से ये कर सकते हैं. जो ये मेंटल स्ट्रेस है इसको कैसे रिड्यूस किया जाए आईसीटी की मदद से, जो ऑनलाइन क्लासेस वेबिनार्स ट्रेनिंग जो हो रही है उस दौरान? सो अगर हम सबसे पहले देखें तो आजकल बच्चे या हम लोग भी ऑनलाइन अवेलेबल रहते हैं. 2 घंटे की मीटिंग हो गई है, बच्चों की ऑनलाइन क्लासेस हो रही है 1-1 घंटे की. फिर उसके बाद हमें सबसे इम्पोर्टेंट जो रोल इसमें अपने लिए मेंटल स्ट्रेस को कम करने के लिए है कि कंटिन्यूसली लैपटॉप या किसी भी डिजिटल डिवाइस पे नहीं बैठना है. आपको बीच में शॉर्ट ब्रेक्स लेते ही रहने हैं और शॉर्ट ब्रेक्स में कोशिश करिए स्ट्रेच आउट करें, एक्सरसाइजेस करें. और अगर कुछ भी नहीं करने का मन है और बहुत कोशिश करें कि अपने पेरेंट्स की हेल्प करें, उनके हाउस होल्ड स्टफ में करें, अपनी मदर की करें, अपने फादर की करें. तो जो ब्रेक है उसमें स्ट्रेच आउट करें, एक्सरसाइज करें, जब आपके पास टाइम हो उसमें अपने पेरेंट्स की हेल्प करें या कुछ भी ऐसा इनोवेटिव करें, क्रिएटिव करें जो आपको अच्छा लगता है. बहुत सारे लोग मैंने देखा है इस टाइम पे पेंटिंग करने लग गए हैं बिकॉज उनके मेंटल स्ट्रेस को कम करता है. और इस खाली टाइम पे हम सारा दिन मोबाइल लेके बैठते हैं और बच्चों को पूरा फोकस रहता है. और अपर क्लासेस में मेनली मैंने देखा है कि बच्चे सारा सारा दिन लैपटॉप पे बैठते हैं और उनके आईज पे भी प्रॉब्लम आ रही है. तो सो मेंटल वेलबींग के, मेंटल हेल्थ के लिए, उनकी वेलबींग के लिए फिजिकली हमें कोशिश करनी है कि बच्चों का एक रूटीन सेट किया जाए कि उनका स्क्रीन टाइम कितना होगा, ऑफलाइन गेम्स कितने होने चाहिए, उनको रीडिंग टाइम्स कौन सा होगा, उनका स्लीपिंग टाइम कौन सा होगा. तो एक रूटीन आपको सेट करना बहुत ज़रूरी है और कोशिश ये करनी चाहिए कि आप उस रूटीन को रेगुलरली फॉलो करें और उसमें स्क्रीन टाइम आप जितना कम से कम करेंगे उतना अच्छा रहेगा. बिकॉज
हम सभी को पता है कि इंटरनेट है या स्मार्टफोन है या डिजिटल डिवाइस हैं, सबके कुछ अपने नेगेटिव इम्पैक्ट्स होते ही हैं, जिसके कारण आपके अंदर एंगर, एंजाइटी, डिप्रेशन ये सब भी हो सकता है। सो बेटर है कि जितना स्क्रीन टाइम कम से कम हो, और जो अगर हमारा मजबूरी है कि हमें स्क्रीन टाइम है ही, तो जो भी हम शॉर्ट ब्रेक्स लें उसमें हम कुछ भी ऐसा करें जो आपकी मेंटल हेल्थ के लिए भी अच्छा हो और आपके फिजिकली और वेलबींग के लिए भी अच्छा हो। For this lecture series. Thank you very much. Thank you, Mr.